अस्सलाम वालेकुम। तुसी देख रहे हो मुंद्रा फैन साहिवाल यूट्यूब चैनल। मैं थोड़ा मेज़बान ताहिर यूसुफ। उम्मीद करते हैं सारे भरा ठीक होणगे, सारिਆਂ ਦਾ शौक अल्लाह ताला सलामत रखे, सब दे माल जान औलाद च बरकतां अता फरमाए। अज असीं तुहाडे नाल शेयर करांगे एक छोटी जी ट्रीटमेंट। अपना ये वाला छतरा जिहड़ा छोटा, इनू खांसी का प्रॉब्लम चल रहा तकरीबन कोई पिछले 1 महीने तो। रात टाइम बहुत खंघदा है। अज ये आप ट्रीटमेंट करांगे। अगे इनू ट्रीटमेंट कर चुके हैं 1-2 दफ़ा, वक्ती तौर पर फर्क पैंदा तो बाद फिर दोबारा हो जाता। इनू ट्रीटमेंट दे विच टैलोपीन इंजैक्शन तो उस तो बाद जेंटाकम्बिसोन वो असीं इस्तेमाल कर चुके हैं, दोनों अलहदा वक्फे नाल। लेकिन है ना वक्ती तौर पर फर्क पैंदा तो उस तो बाद दोबारा फिर खांसी शुरू कर दिंदा। अज ये वास्ते होर ट्रीटमेंट लैके आए हैं, इंजैक्शन, तो वो इंशाल्लाह असीं तुहाडे नाल शेयर करते हैं, नाले इनू लगाउने तो फिर इंशाल्लाह इहदा रिजल्ट भी शेयर करांगे तुहाडे नाल भी उहदे नाल इनू फर्क पिया या नहीं पिया। क्योंकि हर बंदे का जिहड़ा तजर्बा हुंदा ना वो अपनी जगह ते हुंदा। किसी नूं किसी मैडिसन नाल आराम आ जाता, किसी नूं किसी नाल नहीं आउंदा। तो इस वास्ते हर बंदा अपना अपना तजर्बा यूट्यूब पर शेयर करता। तो तुसीं मेरा भरा जिहड़ा बंदा भी देखे वीडियो, वो अगर उन्होंने कोई इस तरह का प्रॉब्लम होवे तो अपने मुकामी डॉक्टर नाल पहले रुजू करे ताकि बीमारी की तशखीस हो जाए, उस तो बाद उसका इलाज करें। किसी दियाँ वीडियो देख के तो अपने जानवरों पर वो अप्लाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हो सकता कि तुहाडे जानवर को कोई होर मसला होवे। इस वास्ते अपने मुकामी डॉक्टर नाल रुजू करके बीमारी की तशखीस करके तो फिर मैडिसिन इस्तेमाल करवानी चाहिए। क्योंकि यूट्यूब ते वीडियो की भरमार आ, लोग तरह तरह दी मैडिसिन ला के अपने जानवरों को खराब कर लेंगे। हर बंदा अपना तजर्बा शेयर करता जी, असीं भी तुहाडे नाल अपना तजर्बा शेयर करांगे। बस आ इंजैक्शन असीं अज लैके आए तो ये इंशाल्लाह आपां इस्तेमाल करवाना है। नाम है एनएक्जीन। एक कंबीनेशन है जी ਇਹਦਾ हर मिलीलीटर च मौजूद है जनाब एनरोफ्लॉक्सासिन 100 मिलीग्राम तो ब्रोमैक्जिन हाइड्रोक्लोराइड। आ तुसी देख सकते जे, इसकी खसूसियात भी तुसी पढ़ लो। मजीद आप इसकी पिक्चर वीडियो ते लगा देंगे। नाल ये एक इस्तेमाल करांगे असी 2 सीसी इंजैक्शन इस्तेमाल करांगे। नाल ये एक असी इस्तेमाल करांगे डैक्सा दी आवाज़, एक सीसी एम्प्यूल आ। ये डैक्सा चैना वा जिहड़ा आपां इस्तेमाल कर रहे हैं। बनन लग पई हुण तू आ नहीं इत्थे हत्थ ते परे कर ला पिछों। वो मैनू पता लग गया वा, जिदन तू जाऊंगा उदन मैनू करी जाऊंगा। अच्छा अच्छा वीडियो विच बोली जांदे आ तेरियां सारियां आवाज़ां। चमची दे अंदर जल्दी आ जल्दी इधर कर मेरे कर। इंशाल्लाह थानू असीं अज ला के दिखाउने टीका।
2 ਸੀਸੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਭਰ ਲਿਆ ਵਾ ਤੇ ਇੱਕ ਕੰਪਿਊਟਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਭਰਨਾ ਵਾ। इंशाल्लाह देखो ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਾਂ इंशाल्लाह लगा देन लगे ਇਹਨੂੰ। इंजैक्ट करके तुसी थोड़ी खिंच लेनी बाहर ਨੂੰ ताकि वो ब्लड वाली नस से ना लग जाए। ये देखो सही लगा है इंजैक्शन, आप इंशाल्लाह इन्हों इंजैक्ट कर दी। दूसरे जानवरों की वजह ना ना आप इंशाल्लाह लगाता थोड़े सामने तो बाकी अल्लाह खैर रखे इन्हों इंशाल्लाह कल फिर वीडियो दोबारा बनावांगे तो ये तुहानूं दिखावांगे इंशाल्लाह भी इनको फर्क पैंदा कि नहीं पैंदा। ये सानूं इजाज़त दिओ। अस्सलाम वालेकुम।